राम भाई सारा ना मैं आ गया हूँ दुकान पर और दोपहर ने ब्लॉग चालू करूँ पर तो सॉरी भाई। और हाँ रात एक वीडियो ऐड करनी भूलिएगा, रात को लोग में वह वीडियो बाद में आई है और वह वीडियो देखा था। देख लो गाइस गाड़ी नहीं निकल रही। निकल गई। राम राम अंकल। राम राम भैया ने राम राम, जय सिया राम। यार राम की स्कूटी खातिर बोलो वो दिखा दो यार सीट कवर। अरे नाड़ा वाला नहीं है, बेकार है सब। अरे पंचिंग वाला चाहिए यार। ये तो लग रहा है यार। ये पाड़ के लगा दे। ये तो लग रहा है। गाइस मैं आ गया हूँ वॉक करके। टाइम हो रहा है 5 बज गए। टाइम 5 बज गए गाइस। अंकल फोन देख रहे हैं। यस सर। चले अंकल दोबारा वॉक पे पार्क में। वॉक पे अभी थोड़ी देर में चलते हैं। अभी काका कहाँ है? काका घूम रहा था बाहर। आंटी लेगी उन्हें। गाइस इसकी ड्रम लाइट खराब हो गई है। आगे की पीछे की सारी चालू है। हाँ भाई अंकल 20 रुपए की 3 कचौरी, दिल्ली घंटा घर साथ 6।